हो रही है आंटी? आर यू एक्साइटेड? यस। तो क्या बनाने जा रहे हो आज? आज मैं बनाने जा रहा हूँ एक बोतल का पेंट, मतलब इस बोतल को पेंट करूंगा जो मेरे सामने लग रहा है। सो वेलकम टू माय चैनल एक्टी रियांश एंड आई एम एंड लेट्स क्विकली पेंट दिस बोतल फॉर एक्साइटिंग bottle paint. So the first thing we need is a tissue paper. I brought some. So some black color also, some golden glitter, some glasses and some glue. And of course a bottle to paint it all on. बच्चों को मोबाइल और टीवी से दूर रखने के लिए इस तरह की एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व करा सकते हैं और ये बहुत इजी है। बॉटल पे हमने फेविकोल और पानी का मिक्स करके एक कोटिंग कर दिया है और फिर टिश्यू पेपर को स्टिक कर दिया है। प्रियांश ने बहुत ज्यादा एंजॉय किया। Now let's get it dry here and let's paint the next bottle. Now Riyansh ने दूसरी बॉटल पे सिंपली ग्लास पे डायरेक्टली येलो पेंट कर दिया है और यहाँ पर मैंने सारे फेविक्रिल पेंट्स यूज़ किए हैं। एंड नेक्स्ट यहाँ पर हमें एप्पल का जो ये नेट आता है और फ्रूट्स पे कवर होके आता है तो वो वेस्ट पड़ा था, तो सोचा चलो इसका कुछ करते हैं तो इस पर हम पेंट करने वाले हैं, तो देखते हैं किस तरह से इसका आर्ट बन करके आता है। तो Riyansh को मैंने पेंट करने के लिए दिया। ईजीली आप किसी भी वेस्ट बॉटल पे इसे ऐसे रैप करके और फिर पेंट करेंगे तो बहुत अच्छे से पेंट हो जाएगा। अब येलो कलर की बॉटल है तो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर का पेंट यूज़ किया है एंड Riyansh को बहुत ज़्यादा मज़ा आया एंड पूरा दिन वो उसमें एंगेज रहा। सो गाइस यहाँ पर टोटल 3 बॉटल पेंट की Riyansh ने, उसका आउटकम आप लास्ट में देखेंगे ही। अगर पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करिएगा एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके पास के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ऐसी और भी किड्स एक्टिविटी देखने के लिए। नाउ लेट इट ड्राई, बाय बाय। बस यहाँ पर बॉटल अच्छी तरह से ड्राई हो जाने के बाद मैंने नेट को इस पे अच्छे से फोल्ड करके रैप कर दिया एंड उसके बाद सैटिन रिबन से उसे डेकोरेट कर दिया। होप आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट बॉटल्स पे हमने जस्ट सिंपल टिश्यू पेपर्स ड्राई हो जाने के बाद उसके ऊपर ब्लैक एंड रेड कलर Riyansh ने कर दिया एंड इट इज़ ऑल्सो लुकिंग ब्यूटीफुल। आप कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।